हेलो बच्चों, हाउ आर यू? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। ओके, टुडे वी गोइंग टू लर्न साउंड ऑफ यू। ओके, तो आप सभी मेरे साथ साथ साउंड ऑफ यू बोलना, ठीक है, जिससे आपको इजी होगा लर्न करने में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फॉर मोर इजी लर्न इंग्लिश किड्स। ओके, तो HUT हार्ट, NUT नट, CUP कप, PUP पप, CUT कट, BUSH बुश, BULL बुल, BUG बग, SUN sun, RUN run, GUN gun, NUN nun, MUG mug, JUG jug, TUB tub, CUB cup। आई होप आप सभी मेरे साथ बोले होंगे। आप इंजॉय करना, बार बार आप देख करके ईज़िली आप सीख सकते हो फोनेटिक साउंड। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में भी AEIOU सारे साउंड फोनेटिक साउंड पढ़ा दिए हैं। और आप सभी ये वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, शेयर करो। ठीक है, और फिर मिलते हैं कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप स्टडी। ओके, बाय बच्चों।